भारत का बाबू बुल जो एक पहाड़ जितना बड़ा था और गुस्से से भरा हुआ था। वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान का बहादुर खान था जो किसी शेर से कम नहीं था। उसको देखकर अच्छे अच्छे डरते थे। फिर भारत के बाबू ने पाकिस्तान के खान को जब ललकारा कि कहाँ है तुम्हारा बहादुर, तो वही पाकिस्तान से बहादुर ने भी जवाब दिया, ओ गीदड़, बातें क्या करता है, हिम्मत है तो आ मैदान में। फिर वहीं बाबू पेट फुलाकर मैदा खाता है ताकि बहुत मोटा नजर आए। दूसरी तरफ बहादुर देसी खाना खाता है ताकि अच्छे से लड़ सके। तो अगर आप चाहते हैं कि भारत जीते तो लाइक करें और बहादुर के लिए सब्सक्राइब